कोई चीज आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकती जब तक अल्लाह न चाहे। आपकी किस्मत आपके पैदा होने से पहले ही लिखी जा चुकी है। तो जब भी आप पर कोई मुसीबत आए तो सब्र रखिए और इस बात पर यकीन रखिए कि जो भी हुआ उसमें अल्लाह की कोई ना कोई बेहतरी थी। शायद आपको अभी समझ ना आए, पर कई साल बाद जब आप अपने जिंदगी के इस दौर को पीछे मुड़कर देखेंगे तो आपको ये बुरा वक्त एक लाइफ लेसन की तरह नजर आएगा और उस वक्त आप अल्लाह को शुक्रिया अदा करेंगे इस बुरे वक्त से गुजारने के लिए, क्योंकि वो आपकी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था।